Hello students, I am going to continue with the chapter differentiation of 12th standard. Exercise 1.5, question number 2. Find d2y by dx square. So we are going to see the first example. X is equals to a in bracket theta minus sine theta and y is equals to a into bracket 1 minus cos theta. And you have to find out the d2y by dx square. मतलब हमें second order derivative find out करना है. So differentiating with respect to theta, what we get? So dx by d theta is equals to a as it is, and the derivative of theta is 1, and the derivative of sine theta is cos theta. So we say that is this is our first equation, and similarly we have to differentiate the second equation also. So dy by d theta is equals to a into bracket, the derivative of 1 is 0, and the derivative of cos theta is minus sine theta, and this minus minus become plus. And now we are going to find out the dy by dx. So dy by dx, you know the formula, that is dy by d theta upon dx by d theta is equals to the value of dy by d theta is equals to a into bracket. There is no need to write the 0, so we directly write the sine theta upon the dx by d theta. We already find the value, that is a into bracket 1 minus cos theta. So a will get cancelled here. And here now we are going to put down the values of sine theta and 1 minus cos theta. So see how we can derive this one. So see the value of sine theta. So you know the value of sine 2 theta, that is 2 sine theta into cos theta, from which taking the half angle formula we can derive the value of sine theta, that is 2 sine theta by 2 into cos theta by 2. So we are going to put down this value here. And now see what about the 1 minus cos theta. So see here. And now we see how the value of cos 2 theta is equals to 1 minus 2 sin square theta. And from this, cos theta is equals to 1 minus 2 sin square, 1 minus 2 sin square theta by 2. And now we are going to find out the value of 2 sin square theta by 2. So we move this coordinate to this side. So 1 minus cos theta, we get the value, that is 2 sin square theta by 2. So 2 will get cancelled, sin theta by 2 cancel with this 1 sin theta by 2. So remaining quantity is cos upon sin. Angle is same, so here we get the cot theta by 2. So the value of dy by dx is cot theta by 2. So again differentiating with respect to x, we get here, we taking the derivative of this part, that is dy dx of dy by dx, matlab d2y by dx square. And now you know the formula of the derivative of the cot theta, that is minus cosec square theta by 2 into ye jo hai uska derivative hum lenge, that is half into d theta by dx, that is d by dx of theta, क्योंकि हमने जो डिफ्रेंशिएट किया है वो विथ रिस्पेक्ट टू एक्स किया था. सो यहाँ पे थीटा है, सो हमें थीटा का भी डेरिवेटिव लेना पड़ेगा. नाउ सी डी टू वाई बाई डी एक्स स्क्वेयर इज इक्वल टू माइनस हाफ, वी टेकिंग दिस क्वांटिटी टू एट फर्स्ट, एंड कोसेक स्क्वेयर थीटा बाई टू इन टू ये जो डी थीटा बाई डी एक्स है उसको हम इन्वर्स करके लेंगे. सो वी गोइंग टू राइट इट लाइक दिस वे, दैट इज़ 1 अपॉन डी एक्स बाई डी थीटा. एंड ये हमने ऐसे क्यों किया, बिकॉज हमने पहले ही डी एक्स बाई डी थीटा की वैल्यू यहाँ पे निकाल के रखी थी. सो डी एक्स बाई डी थीटा इज इक्वल टू एन ब्रैकेट 1 माइनस कॉस थीटा, वी से दिस इज इक्वेशन 1. सो हियर वी हैव टू पुट डाउन दिस वैल्यू हियर. सो डी टू वाई बाई डी एक्स स्क्वेयर इज इक्वल टू माइनस हाफ कॉस एक्स स्क्वेयर थीटा बाई टू इन टू द वैल्यू ऑफ डी एक्स बाई डी थीटा. सो 1 अपॉन द वैल्यू इज ए इंटू ब्रैकेट 1 माइनस कॉस थीटा, फ्रॉम 1 वी गेट दिस 1. And now d2y by dx square is equals to minus 1 upon 2 into a. This one is cosec square theta by 2, and the value of 1 minus cos theta. So you know the value of this one, we already find it. जो हमने यहाँ पे भी use किया था, that is 2 sin square theta by 2. So we are going to put down this one. And now this 2 and 2, it becomes 4. So 1 upon a. And यहाँ पे 2 into 2 4 cosec square theta by 2, and now this 1 upon sin square theta by 2, it becomes cosec square theta by 2. And here cosec square, so we get here cosec raised to 4 theta by 2, and this quantity is as it. So this is all about the question number 1 of question number 2nd, example number 1. Now see the example number 2nd. X is equals to 280 square and y is equals to 480. Now differentiating with respect to t, what we get?
So dx by dt is equals to so 2, we already solve this type of questions in implicit functions. So 2 into 2 a aisa hi rahega and t, for t square we use the formula of x raised to n. So 2 into 2 80, so totally we get here 480. Similarly we find the value of y, that is dy by dt is equals to 4a, because the derivative of t is 1. Now we are going to find out the value of dy by dx, which is equals to dy by dt upon dx by dt. The value of dy by dt is 4a and dx by dt is 480. 4a, 4a cancels, we get here 1 upon t. So dy by dx is equals to 1 upon t. Now differentiating with respect to x, ये जो वैल्यू हमें मिली है उसका हम फिर से डेरिवेटिव लेने वाले हो, एंड यहाँ पे ये ध्यान में रखना है कि हमें ये विथ रिस्पेक्ट टू एक्स ही उसका वैल्यू निकालना है. सो हियर वी गेट डी टू वाई बाई डी एक्स स्क्वेयर इज इक्वल टू, सो यू नो द डेरिवेटिव ऑफ वन अपॉन एक्स इज माइनस वन अपॉन एक्स स्क्वेयर. सिमिलरली हियर वी गेट दैट इज माइनस वन अपॉन टी स्क्वेयर इन टू, किसके लिए हमने एक्स कंसिडर किया था, इस टोटल वैल्यू के लिए. सो इसका डेरिवेटिव हम लेंगे, सो इन टू डेरिवेटिव ऑफ टी, दैट इज डी बाई डी एक्स ऑफ टी. Now see, d2y by dx square is equals to minus 1 upon t square, and वो जो हमने dx by dt निकाला था, sorry, dt by dx निकाला था, उसको हमने इनवर्स करके 1 upon dx by dt ऐसे लिखा है. सो माइनस 1 upon t square into 1 upon, इसकी जो वैल्यू हमने पहले निकाल के रखी थी, दैट इज 1 upon 480 फ्रॉम a. And so d2y by dx square is equals to minus 1 upon 480 cube. Now see the example number third. X is equals to sine theta and y is equals to sine cube theta when theta is equals to pi by 2. So differentiating with respect to theta, so we'll get dx by d theta is equals to cos theta, and here pe dy by d theta is equals to, so putting 3 in front of this one, and sin square theta into derivative of sin theta, that is cos theta. Now we are going to find out the value of dy by dx, that is dy by d theta upon dx by d theta. So the value of dy by d theta is 3 sin square theta into cos theta upon dx by d theta is cos theta. So it will get cancelled, 3 sin square theta. So differentiating with respect to x, so we again we are going to take the derivative of this one. So d2y by dx square is equals to ये थ्री ऐसे ही रहेगा, सो थ्री इंटू टू साइन थीटा इंटू द डेरिवेटिव ऑफ साइन थीटा, दैट इज कॉस थीटा, इंटू डेरिवेटिव ऑफ थीटा, दैट इज डी बाई डी एक्स ऑफ थीटा. नाउ सी, थ्री इंटू टू साइन थीटा इंटू कॉस थीटा इंटू, ये जो है इसको हम डी एक्स बाय डी थीटा करके लिखेंगे, क्योंकि डी एक्स बाय डी थीटा की वैल्यू हमने एग्जाम्पल में निकाली हुई है, दैट इज कॉस थीटा. So here this quantity is as it is, that is 3 into 2 sin theta into cos theta into 1 upon cos theta. ये जो value थी dx by d theta की, so 1 upon ये value dx by d theta की हमने put की, cos put की है, that is cos theta. So cos theta get cancel. So here we get 3 2 are 6 sin theta. And now here we going to find out this value with theta is equals to pi by 2. So d2 by dx square is equals to 6. साइन थीटा की वैल्यू हमें पाई बाय टू पुट डाउन करनी है, एंड यू नो दैट इज साइन 90 इज 1, सो 6 इंटू 1, सो आंसर इज 6. नाउ सी द एग्जांपल नंबर 4. एक्स इज इक्वल टू ए कॉस थीटा एंड वाई इज इक्वल टू बी साइन थीटा. अगेन वी हैव टू फाइंड आउट द वैल्यू एट थीटा इज इक्वल टू पाई बाय 4. नाउ डिफरेंशिएटिंग विथ रिस्पेक्ट टू थीटा, वॉट वी गेट, सो डी एक्स बाय डी थीटा इज इक्वल टू ए इंटू द डेरिवेटिव ऑफ कॉस थीटा इज माइनस साइन थीटा. सो थोड़ा सा रीअरेंज करके हमने लिखा है, दैट इज माइनस ए साइन थीटा. नाउ वी गोइंग टू फाइंड आउट द डेरिवेटिव ऑफ दिस वन, सो डी वाई बाय डी थीटा इज इक्वल्स टू बी एज इट इज, एंड द डेरिवेटिव ऑफ साइन थीटा इज कॉस थीटा. नाउ वी गोइंग टू फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ डी वाई बाय डी एक्स यूजिंग द फॉर्मूला डी वाई बाय डी थीटा अपॉन डी एक्स बाय डी थीटा. सो द वैल्यू ऑफ डी वाई बाय डी थीटा इज बी कॉस थीटा, एंड द वैल्यू ऑफ डी एक्स बाय डी थीटा इज माइनस ए साइन थीटा. सो टोटली वी गेट हियर माइनस बी अपॉन ए कॉट थीटा. सो दिस इज द वैल्यू ऑफ डी वाई बाय डी एक्स. नाउ वी हैव टू फाइंड आउट द सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव. सो अगेन डिफरेंशिएटिंग विथ रिस्पेक्ट टू एक्स, सो वी गेट डी टू वाई बाय डी एक्स स्क्वायर इज इक्वल टू, ये कॉन्स्टेंट है वो ऐसे ही रहेगा, दैट इज माइनस बी अपॉन ए इन टू द डेरिवेटिव ऑफ कॉट थीटा इज माइनस कोसेक स्क्वायर थीटा.
into the derivative of theta is dx, d by dx of theta, that is d theta by dx. Next, so d2y by dx square is equals to b upon a. Now see, this minus minus become plus, cos x square theta is as it is. Now we put this in the inverse form, that is into 1 upon dx by d theta. So b upon a cos x square theta as it is 1 upon, now going to put down the value of dx by d theta, that is minus a sin theta. So यहाँ पे हमने माइनस ए साइन थीटा पुट डाउन किया. सो यहाँ पे ए इंटू ए दैट इज ए स्क्वेयर, सो माइनस बी अपॉन ए स्क्वेयर, दिस कोसेक स्क्वेयर थीटा इज एज इट इज, एंड यहाँ पे वन अपॉन साइन मतलब ये भी कोसेक थीटा है. सो ये दोनों मिला के क्या हुआ, कोसेक क्यूब थीटा. नाउ वी हैव टू पुट डाउन द वैल्यू ऑफ थीटा एज अ पाई बाय फोर. सो d2y by dx square at theta is equals to pi by 4 is equals to, ये कॉन्स्टेंट है वो ऐसे ही रहेगा. यहाँ पे जहाँ पे थीटा है वहाँ पे हम pi by 4 वैल्यू पुट डाउन करेंगे. सो cosec pi by 4 ब्रैकेट क्यू, सो माइनस बी अपॉन ए स्क्वेयर, द वैल्यू ऑफ cosec pi by 4 इज रूट टू, वो रूट टू का क्यूब. सो ये कॉन्स्टेंट ऐसे ही रहेगा, एंड द क्यूब ऑफ दिस वन इज टू रूट टू. नेक्स्ट वी गोइंग टू सी द क्वेश्चन नंबर थर्ड. सो सी द क्वेश्चन नंबर थर्ड. इन क्वेश्चन नंबर थर्ड वी हैव टू प्रूव द समथिंग, सो दैट वी हैव गिवन इन द एग्जाम्पल. इसके पहले जो सेकेंड क्वेश्चन था उसमें हम सिर्फ वैल्यू निकालते थे, लेकिन यहाँ पे हमें ऑलरेडी वैल्यू दी है, वो हमें प्रूव करके दिखानी है. सो एक्स इज इक्वल टू 80 स्क्वायर एंड वाई इज इक्वल टू 280. And we have to show that xy dy d2y by dx square plus a is equals to 0. तो हमें आंसर पहले से ही दिया गया है, हमें उस आंसर तक हमें पहुंचना है. सो यहाँ पे आपको सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव दिखाई दे रहा है, मतलब हमें इसका फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव निकालना है, उसका सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव निकालना है, और फिर बाद में हम इसके इस तक हम पहुँचेंगे. सो डिफ्रेंशिएटिंग विथ रिस्पेक्ट टू टी, बिकॉज यहाँ पे जो पेरीमीटर है वो टी है. सो dx by dt इज इक्वल्स टू 280, एंड यहाँ पे dy by dt इज इक्वल्स टू 2a. इम्प्लिसिट फंक्शन में हमने ये सीखा है. सो dy by dx इज इक्वल्स टू dy by dt अपॉन dx by dt. dy by dx का वैल्यू है, dy by dt की वैल्यू है 2a, एंड ये जो वैल्यू है वो 280. सो द फाइनल आंसर इज 1 अपॉन t. एंड अगेन डिफ्रेंशिएटिंग विद रिस्पेक्ट टू, सो हमें सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव निकालना है, वो तो हमें पता है. सो डी टू वाई बाई डी एक्स स्क्वायर इज इक्वल्स टू 1 अपॉन एक्स का डेरिवेटिव क्या रहता है, दैट इज 1 अपॉन, सॉरी माइनस 1 अपॉन एक्स स्क्वायर. तो हम इसको भी ऐसे लिखेंगे, माइनस 1 अपॉन टी स्क्वायर इंटू डेरिवेटिव ऑफ टी. सो माइनस 1 अपॉन टी स्क्वायर ये हम कैसे लिखते हैं, दैट इज इनवर्स करके डी एक्स बाई डी टी. सो 1 अपॉन डी एक्स बाई डी टी, सो ये वैल्यू एज इट इज. नाउ वी गोइंग टू पुट डाउन द वैल्यू ऑफ डी एक्स बाई डी टी, विच इज नथिंग बट 280. सो इट इज 280. सो माइनस, नाउ सी वी हैव टू पुट डाउन द वैल्यू ऑफ टी, और वी हैव टू फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ टी. तो हम कैसे निकालेंगे, जो हमें एग्जाम्पल दिया है वहाँ से हम निकालेंगे. सो एग्जाम्पल क्या है, x इज इक्वल टू 80 स्क्वायर, वो मैंने यहाँ पे लिखा है. सो मूव दिस a टू दिस साइड, तो हमें मिला x अपॉन a इज इक्वल टू टी स्क्वायर. वैसे हम y को भी फाइंड आउट करेंगे. सो y इज इक्वल टू 280. सो वॉट इज वैल्यू ऑफ टी, दैट इज y अपॉन 2a. वैल्यू हम निकाल के रखेंगे जो हमें यहाँ पे पुट डाउन करनी है. तो यहाँ पे हम टी स्क्वायर की वैल्यू पुट डाउन करते हैं, दैट इज एक्स अपॉन ए इंटू 1 अपॉन 2a इज एज इट इज, एंड वी हैव टू पुट डाउन द वैल्यू ऑफ टी जो यहाँ पे है, दैट इज वाई अपॉन 2a. सो 2a 2a विल गेट कैंसल. ये क्योंकि हमने, बिकॉज जो हमें प्रूव करना है यहाँ पे, वहाँ पर कहीं भी t नहीं है, सो वी हैव टू पुट डाउन द वैल्यू ऑफ t. तो ये आपको ध्यान में रखते हुए एग्जाम्पल को सॉल्व करना है, क्योंकि हमें जो प्रूव करना है उसमें तो कहीं भी टी नहीं है. सो टी की वैल्यू हम, अब हमें जो एग्जांपल दिया गया था उससे हम वो पुट डाउन किया. सो यहाँ पे 2a 2a गेट कैंसल, ये a जो डिनोमिनेटर में वो न्यूमरेटर में आएगा. सो माइनस a अपॉन, यहाँ पे x बैलेंस है और यहाँ पे y बैलेंस है, सो माइनस a अपॉन एक्स वाई. नाउ वी टेक द क्रॉस, सो एक्स वाई यहाँ पे जाएगा. सो एक्स वाई डी टू वाई बाई डी एक्स स्क्वायर, माइनस ए इस साइड है बैलेंस, वो इसको भी हम यहाँ पे लेंगे, तो इट बिकम्स प्लस ए इज इक्वल टू 0, एंड दैट इज वी हैव टू प्रूव.
Now see the example number second. So these examples are very critical, and you have to keep very concentration to solving these examples. हमें क्या दिया गया है और हमें क्या ढूंढना है, ये सोच, ये ध्यान में रखते हुए आपको एग्जाम्पल सॉल्व करना है. सो यहाँ पे हमें एक ही इक्वेशन दिया है, दैट इज़ वाई इज इक्वल टू ई रेस टू एम इंटू टैन इनवर्स एक्स, एंड हमें शो करना है दैट इज़ वन प्लस एक्स स्क्वायर डी टू वाई बाई डी एक्स स्क्वायर प्लस टू एक्स माइनस एम डी वाई बाई डी एक्स इज इक्वल टू जीरो. तो देखो हम कैसे कर सकते हैं. सो फर्स्ट वी गोइंग टू सॉल्व दैट इज डिफरेंशिएटिंग विद रिस्पेक्ट टू एक्स. हम ई रेस टू एक्स का फॉर्मूला अप्लाई कर रहे हैं यहाँ पे. सो डी वाई बाई डी एक्स इज इक्वल टू ई रेस टू एक्स, ई रेस टू एक्स ही रहता है इंटू जो एक्स है उसका डेरेटिव. सो एक्स में क्या है, मैंने यहाँ पर पहले लिखा है दैट इज़ डी बाई डी एक्स ऑफ, जो यहाँ पे एक्स के लिए जो वैल्यू थी एम इंटू टेन इनवर्स एक्स, उसका हम डेरेटिव लेने वाले. हम सेकेंड स्टेप में वो लेंगे. सो डी वाई बाई डी एक्स इज इक्वल टू ये क्वान्टिटी एज इट इज़. नाउ सी एम एम जो है वो कॉन्स्टेंट है, सो हम उसका ऐसे लिखेंगे. एंड नाउ द डेरेटिव ऑफ टेन इनवर्स एक्स, सो वी नो दैट इज़ वन अपॉन वन प्लस एक्स स्क्वेयर. सो डी वाई बाई डी एक्स इज इक्वल टू, नाउ सी वी गोइंग टू पुट डाउन दिस वैल्यू. नाउ सी दिस टोटल वैल्यू दैट इज ई रेस टू एम टैन इनवर्स एक्स इज नथिंग बट वाई. सो इतना बड़ा वैल्यू लिखने से अच्छा है तो हम इसके लिए वाई लिखेंगे. सो या इस टोटल वैल्यू के लिए मैंने क्या लिखा है, वाई. नाउ इन द न्यूमरेटर वन क्वान्टिटी इज देयर दैट इज एम, एंड जो डिनोमिनेटर था दैट इज वन प्लस एक्स स्क्वायर वो एज इट इज. सो यहाँ पे हमने डी वाई बाई डी एक्स फाइंड आउट कर लिया. यहाँ पे हमें हम देखते हैं कि दैट इज़ यहाँ पे एक फंक्शन है, एक फंक्शन रेस टू फंक्शन है. यहाँ पे आप लॉग यूज़ करके भी ये सॉल्व कर सकते हैं. कौन सी भी मेथड आप सॉल्व करो आपको आंसर सेम ही मिलेगा. सो अगेन डिफ्रेंशिएटिंग विथ रिस्पेक्ट टू एक्स, सो डी टू वाई बाई डी एक्स स्क्वायर इज इक्वल टू, नाउ सी यहाँ पे यू अपॉन वी है, तो हमने वो जो फॉर्मूला सीखा था दैट इज़ इन डिनोमिनेटर वी स्क्वायर इन द न्यूमरेटर वी इंटू डेरिवेटिव ऑफ यू माइनस यू इंटू डेरिवेटिव ऑफ वी, वो फॉर्मूला हम यहाँ पे यूज़ करेंगे. सो डिनोमिनेटर का स्क्वायर, सो इसका स्क्वायर मैंने लिख दिया. सो वन प्लस एक्स स्क्वायर एज इट इज इंटू एम डी वाई बाई डी एक्स माइनस एम वाई, बिकॉज एम इज़ द कॉन्स्टेंट एंड हमने वाई का डेरिवेटिव लिया, माइनस एम वाई एज इट इज इंटू डेरिवेटिव ऑफ वी. सो वन का डेरिवेटिव क्या हुआ, जीरो, एंड एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव क्या हुआ, टू एक्स. तो जीरो मैंने लिखा नहीं है, मैंने डायरेक्ट टू एक्स लिखा है. नाउ सी ये जो एम है यहाँ का, यहाँ पे इंटू साइन है, सो मैंने एम आगे लिखा है इन ब्रैकेट वन प्लस एक्स स्क्वायर डी वाई बाई डी एक्स माइनस टू मैंने आगे लिखा है टू एम वाई एक्स अपॉन डिनोमिनेटर इज एज इट इज. नाउ सी हमें जो प्रूव करना था, अभी ये देखो वन प्लस एक्स स्क्वायर डी टू वाई बाई डी एक्स स्क्वायर प्लस टू एक्स माइनस एम डी वाई बाई डी एक्स इज इक्वल टू जीरो. इसकी जो लेफ्ट साइड है वो हम यहाँ पे लिख लेते हैं पहले. सो मैंने लेफ्ट साइड जो है एल एच एस मैंने लिख ली. नाउ यहाँ पे हम थोड़ी सी वैल्यूज पुट डाउन करके उसकी वैल्यू निकालेंगे. सो ये क्वान्टिटी एज इट इज़ डी टू वाई बाई डी एक्स स्क्वायर की वैल्यू अभी हमने फाइंड आउट की है, दैट इज नथिंग बट दिस वन. सो वी गोइंग टू पुट डाउन दिस वैल्यू हियर. सो सी हम ये वैल्यू यहाँ पे डालेंगे. सो यहाँ पे आएगा एम इंटू वन प्लस एक्स स्क्वायर डी वाई बाई डी एक्स माइनस टू एम वाई एक्स अपॉन वन प्लस एक्स स्क्वायर ब्रैकेट स्क्वायर. ये डी टू वाई बाई डी एक्स स्क्वायर की वैल्यू हमने पुट डाउन की, प्लस ये जो प्लस साइन था वो यहाँ पे है, ये ब्रैकेट एज इट इज़, एंड अगेन वी गोइंग टू पुट डाउन द वैल्यू ऑफ डी वाई बाई डी एक्स. तो देखो हमने डी वाई बाई डी एक्स पहले ही फाइंड आउट करके रखा था, एम वाई अपॉन वन प्लस एक्स स्क्वायर. तो हमने ये वैल्यू पुट डाउन की एम वाई अपॉन वन प्लस एक्स स्क्वायर. नाउ हम देखेंगे क्या क्या कैंसिल हो सकता है. तो यहाँ आपका एक ब्रैकेट यहाँ से एक ब्रैकेट के लिए कैंसिल होगा. नाउ सी इन दोनों क्वांटिटीज़ में जो बेस है वो है वन प्लस एक्स स्क्वायर, यहाँ पे भी है वन प्लस एक्स स्क्वायर. तो हम ये एलसीएम लेंगे, एक स्टेप मैंने ओमिट की. सो वन प्लस एक्स स्क्वायर इज़ द एलसीएम, एंड सिंस द बेस इज सेम वी हैव टू राइट डाउन द क्वांटिटीज एज इट इज. सो एम वन प्लस एक्स स्क्वायर, यू नो द वैल्यू ऑफ डी वाई बाई डी एक्स दैट इज एम वाई अपॉन वन प्लस एक्स स्क्वायर.
वो भी वैल्यू हमने पुट डाउन की, मतलब यहाँ पे अभी कोई डी वाई बाई डी एक्स नहीं है, माइनस टू एम वाई एक्स एंड जिस टू एक्स माइनस एम एम वाई, एंड ये जो है वो एलसीएम था तो वो मैंने ऑलरेडी वो नीचे ले लिया है। यहाँ पे वन प्लस एक्स स्क्वायर कैंसिल विद दिस वन प्लस एक्स स्क्वायर। नाउ सी विच टर्म्स आर रिमेनिंग हियर, सो एम इंटू एम वाई, सो वी गेट हियर एम स्क्वायर वाई माइनस टू एम वाई एक्स। यहाँ पे ये जो एम वाई है बाहर का वो उसको मल्टीप्लाई करेगा, सो टू एम वाई एक्स प्लस टू एम वाई एक्स एंड इन दोनों का स्क्वायर दैट इज़ माइनस एम स्क्वायर वाई। सो ऑल दिस क्वांटिटी मतलब ये दोनों कैंसिल हुए, ये दोनों भी कैंसिल हुए, सो यहाँ पे हमें क्या मिला, जीरो, विच इज़ नथिंग बट द आर एच एस, एंड सो एल एच एस इक्वल्स टू आर एच एस। सो दिस इज़ ऑल अबाउट द एग्जाम्पल्स वन टू फ्रॉम द क्वेश्चन नंबर थर्ड, एंड द रिमेनिंग एग्जाम्पल्स वी विल सी इन द नेक्स्ट लेक्चर। थैंक यू।